एक घने जंगल में एक छोटा सा बंदर रहता था। उसका नाम मिकू था। उसकी एक लंबी पूंछ थी। उसे पेड़ों पर झूला झूलना बहुत पसंद था। मिकू का एक दोस्त था। उसका नाम बोबो था। बोबो एक बड़ा प्यारा सा भालू था। उसे शहद खाना बहुत पसंद था। वो एक नेक दिल दानव जैसा था। मिकू और बोबो सबसे अच्छे दोस्त थे। वे हर रोज साथ खेलते थे। वे अपना सब कुछ एक दूसरे के साथ बांटते थे। वो दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे थे। जंगल उनका खेल का मैदान था। लंबे लंबे पेड़ दिग्गजों जैसे खड़े थे। सूरज की किरणें पत्तों से झांकती थी। जमीन पर सुंदर आकृतियां बनती थीं। हवा ताजी और साफ थी। चिड़ियां मीठे गाने गाती थीं। तितलियां फूलों के बीच नाचती थीं। जंगल एक खूबसूरत जगह थी। एक धूप वाली सुबह मिकू और बोबो खेल रहे थे। वे नाश्ते के लिए जामुन इकट्ठा कर रहे थे। जंगल स्वादिष्ट जामुनों से भरा था। मिकू ने कुछ चमकता हुआ देखा। वो नदी के उस पार था। देखो बोबो, वो क्या है? वो बोला, उंगली से इशारा करते हुए। चलो देखते हैं, बोबो ने कहा कौतूहल से। उन्होंने नदी पार करने का फैसला किया। वे देखना चाहते थे कि वो क्या था। अरे मुसीबत! नदी चौड़ी और गहरी थी। मिकू डर गया। मुझे तैरना नहीं आता, उसने कहा। उसकी आवाज कांप रही थी। चिंता मत करो मिकू, बोबो ने कहा। मैं तुम्हारी मदद करूंगा। बोबो एक अच्छा तैराक था। वो जानता था कि क्या करना है। दोस्त एक दूसरे की मदद करते हैं। बोबो ने धीरे से मिकू को उठाया। उसने उसे अपनी पीठ पर बिठाया। वो धीरे धीरे पानी में चला गया। मिकू कसकर पकड़े रहा। वे दोनों साथ में नदी पार कर गए। बोबो ताकतवर था। उसने मिकू को सुरक्षित रखा। एक सबक। वे दूसरे किनारे पर पहुंच गए। चमकने वाली चीज बस एक कांच का टुकड़ा थी। लेकिन मिकू ने एक सबक सीखा था। उसने सीखा कि दोस्त एक दूसरे की मदद करते हैं। उसने बोबो को गले लगाया। मेरी मदद करने के लिए धन्यवाद, उसने कहा। वे दोनों हंसे और घर वापस चले गए। वे जानते थे कि उनकी दोस्ती खास थी।